ओहो, हेलो गाइस, कैसे हो। अभी हम जाएंगे तेल भराने क्योंकि बहुत सारा तेल निकल चुका है मेरा। भाई कितनी गर्मी हो रही है, धूप देखो ना कितनी है। तो ज़्यादा गर्मी के कारण मेरा बहुत तेल निकल चुका है, इसलिए मैं तेल भराने जा रहा हूँ यहाँ पे पेट्रोल पंप पे। ये है पेट्रोल पंप, मेरा तेल भर दो, मेरा तेल भर दो। मेरा तेल भर दो। अभी आज हम जाएंगे। एक तो आवाज़ इतनी भयंकर आ रही है भाई, मतलब कुछ बोल भी नहीं सकता भैया मैं। अभी हम वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए जाएंगे, मतलब थोड़ा शहर से आउटस्कर्ट में। ये है वो मॉडिफाइड डोमिनार। इसकी आवाज़ सुन सकते हो आप लोग, कितनी प्यारी आ रही है। तो अभी हम जाएंगे श्रीनगर से थोड़ा आउटस्कर्ट में, जहाँ पे हम इसकी साउंड टेस्ट कर सकें और कोई हमें कुछ बोले भी ना, फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि उंगली करने वाले उंगली करने वाले बहुत मिल जाते हैं। आपको भी पता है और हमें भी पता है, वी ऑल नो डैट। ये बल्लू मेरा दोस्त। तो अभी हम जाएंगे वही अपनी डोमिनार, अपनी प्यारी प्यारी डोमिनार की साउंड टेस्ट करने के लिए। और ये हम आए हैं अपनी यार भाई, एक तो धूप इतनी बढ़ गई ना भयंकर। अब क्या बोलते हैं यार, निब्बा बन रहे भाई हम, निब्बा। भैया इस हेलमेट के अंदर मेरे पसीने छूट गए। अंदर नदियाँ बह रही है, नदियाँ, पसीने की नदियाँ। नदी भी नहीं बह रही, नदियाँ बह रही है सीधे। अब भयंकर ये लॉकडाउन हो रहा है सुबह 7 से और 4 बजे तक। भाई वीडियो बनाऊँ कब, ये बताओ मेरी। शाम को जो टाइम रहता है वीडियो का, उसमें तो वीडियो बन नहीं पाएगी क्योंकि हम घर के अंदर ब्लॉक है एकदम। आजकल के हॉट टॉपिक्स बताओ यार मुझे। साला जब भी ऑनलाइन देखो तो यूट्यूबर्स वर्सेस टिकटॉक, बस यही चलने पे लगा हुआ है। क्या रखा है, जिसको जो वीडियो बनानी बनाओ, बात ख़त्म। लगे हुए हैं लड़ाई करने पे एक दूसरे से। अरे कहाँ है भैया, खोपड़ी ख़राब है क्या? है कितना मस्त मज़ा आती है यार। काफ़ी टाइम बाद एक विली पॉप करते हुए आपका भाई चाहिए था हनी बॉय।
थैंक यू गाइस, थैंक यू। इसके लिए सब्सक्राइब बनता है एक, मतलब इतने टाइम बाद में व्हीली मारा और ठीक ठाक व्हीली पड़ी भाई। इसकी आवाज़ सुनो यार, पहले इसने तो फाड़ दी, कान फाड़ दिए। अब इसका डबल मीनिंग मत निकालना, अगर नहीं सुन पाए तो मुझे मत बोलना तब बाद में। कान बोला मैंने, कान। भाई ड्यूक की आवाज़ तो आ ही नहीं रही है यार कुछ। मुझे लग रहा है वीडियो अब जब ऑडियो रिकॉर्ड होगी, ओ भाई आवाज़ सुनो यार इसकी, किल एकदम। व्हाट अ ब्यूटी मैन, व्हाट अ ब्यूटी। इसको पूरा ब्लैक ब्यूटी बनाना था यहाँ पर, ब्लैक बूटी। भाई मुझे ज़्यादा लंबा नहीं जाना है क्योंकि धूप बहुत तेज़ है और मुझे अपने हाथों की चिंता है। काफ़ी टाइम बाद मैं लॉकडाउन में बाहर निकला हूँ। और हाँ, मैं मानता हूँ मैं घूमने ही निकला हूँ, आई एडमिट। अरे नहीं रहा गया भैया मुझसे, घर में सड़ गया मैं सही में। दिमाग भी सड़ गया, बॉडी भी सड़ गई, तोंद बाहर निकल गई भाई मेरी। पर क्या करें, घर में खा खा के सांड बन रहा हूँ भाई। अब मैंने बोला भैया कुछ नहीं देखना है, बाहर निकलो और जाओ वीडियो बनाने, चाहे पुलिस के डंडे पड़े या कुछ ही पड़े। अगर श्रीनगर की पुलिस में आप लोगों को एक वीडियो चाहिए प्यारी प्यारी सी, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, नीचे कमेंट में कि हाँ हनी बॉय, हनी बनाओ, वीडियो बनाओ इनके लिए। क्योंकि मुझे लग रहा है कि यहाँ के कई लौंडे परेशान हो रखे हैं इन पुलिस वालों से, और एक ही रीज़न है, सबको पता है। यहीं पे कोई नहीं, मज़े की बात है वो तो। यहीं पर बनाते हैं, इधर ही मोड़ पे। क्या यहीं पे? ये हालत हुई है अभी हेलमेट पहन के। और बाल कैसे हो रहे हैं अजीब से, जबरू। यही हाल होता भैया जब एमटी का हेलमेट पहनते हो, समझे। तो ये हमारी डोमिनार, बाल मेरे झबरू। और इसमें अभी हम करेंगे साउंड टेस्ट, जो हमने नया एग्जॉस्ट सिस्टम लगाया था इसमें। तो ये हमारी डोमिनार, ये जो हमने मॉडिफाई करी थी, और इसमें आज हम साउंड टेस्ट करेंगे। तो सुनिए इसका साउंड। ये विदाउट डीबी किलर साउंड है इसका। साउंड सुनना। ओ, किल स्विच दब गया। इस साउंड से एक फ़ायदा हो सकता है, अगर कोई जंगल का जानवर आपको खाने के लिए आ रहे हैं तो वो भाग जाएगा। इससे ये फ़ायदा हो सकता है। और रात में बहुत काम आ सकता है। रात में भी बहुत काम आ सकता है। आपको फ़ोन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस एग्जॉस्ट के मैं मल्टीपल यूजेस आपको बता दूंगा। तो इसके कई सारे फ़ायदे तो मैंने आपको यहीं बता दिए।
बाकी साउंड अगर पसंद आई होगी तो हिट द लाइक बटन, सब्सक्राइब टू माई चैनल। जो नहीं कर रहे हो, जो सिर्फ व्यू के लिए आ रहे हैं, तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मैं आपको बताऊंगा कि ड्यूक 390 का एग्जॉस्ट, नॉर्मल एग्जॉस्ट और इसका जो मॉडिफाइड एग्जॉस्ट है उसके बीच में हम कंपैरिजन करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो देखना, तब तक के लिए रोल आउट, कट द आउटरो, जो भी होता।